बहुत अच्छा मित्र होता है, किसी को धोखा नहीं देता है। एक ने आके ऐसा दबाया, चेहरा को पोपला बनाया, फिर खांसी खुल्ला ने अड्डा जमाया, कमर को कमान बनाया, जिनको पढ़ाया लिखाया टूटा खटोला उन्होंने गाया और कहा है 12 ही लेटे रहो, यही बतासे बनाओ, भीतर मत आना। उसके बाद मौत, बुढ़ापे के बाद मौत तैयार बैठी है। एक छाती पे आके चढ़ेगी, तन को जान से खाली करेगी, डोली घर से उठेगी, जाके शमशान पे पड़ेगी, आग लगेगी जिसमें जलेगी, मित्र यारों की दावत उड़ेगी। भक्तों, ये 4 पन हर इंसान के जीवन में आते हैं। ब्राह्मण देवता के ऊपर चौथा पन है, बहुत दुखी हैं, सो गए। कन्हैया ने आज अपने गढ़ों को भेज करके सुदामा को उठवा लिया, वो ब्राह्मण देवता को उठवा लिया और द्वारका के पास लटवा दिया है। सौर भैया सलमपुर से आए हैं, सौर भैया सलमपुर से और सौरभ यादव नगला भोपाल से 101 रुपए की माला हमारे लिए और 10-10 रुपए सभी सहयोगियों को दे रहे हैं। सौर प्लस सौरभ दोनों भाइयों की जोड़ी अमर बनी रहे, मैं आशा करता हूं भगवान से। आओ आगे गौर करते हैं। जब कन्हैया ने देखा है कि ब्राह्मण देवता को गढ़ों ने द्वारका के पास लटवा दिया है, सोई आंख खुली, एकदम ब्राह्मण देवता जागे और जो इन्होंने देखा, बारे कन्हैया